स्नीज़। स्नीज़ के बारे में इस वीडियो में हम सीखेंगे कि स्नीज़ का हिंदी में क्या मतलब होता है। स्नीज़ का मतलब होता है छींकना, मतलब जब हमें छींक आती है, किसी भी इंसान को जब छींक आती है तो उसे इंग्लिश में स्नीज़ कहते हैं, या फिर छींक या छींक आना। एक बार इन सेंटेंसेस को पढ़ लेते हैं। शी लेट आउट अ लाउड स्नीज़। उसने ज़ोर से छींक दी। शी गेव अ वायलेंट स्नीज़। उसने एक हिंसक छींक दी। अपनी इंग्लिश को और अच्छा करने के लिए आप हमारे चैनल के होम पेज पर जाकर और भी वीडियोस देख सकते हैं और आगे आने वाली ऐसी ही वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।